सर्दियों में बर्तन धोना भी बहुत मुश्किल काम है। अब से मैं सबकी ड्यूटी लगाऊंगी कि खाना खाने के बाद अपने अपने बर्तन वॉश करके जाया करें। ये क्या बात हुई कि सारे बर्तन मैं ही धोऊं? सब बड़े हो गए हैं, बच्चे भी बड़े हो गए हैं और गोमू तो बिल्कुल काम नहीं करता। पीछू क्या कर रही हो? नजर नहीं आ रहा गोमू, बर्तन धो रही हूँ। इतनी सर्दी में तुम लोगों ने ढेर लगा रखे होते हैं, मेरा जरा भी ख्याल नहीं करते। खाना बनाने के बाद बर्तन धो, टाइम ही नहीं मिलता मुझे अपने लिए। ओ मेरी पीचू, मैं हेल्प करूं तुम्हारी? कह देते हो, कभी हेल्प कर भी दिया करो गोमू। अरे मेरी स्टेप, हाथ भी इतने ठंडे हैं। रुको पीचू, मैं तुम्हारी हेल्प करता हूँ। छोटी मोटी हेल्प तो तुम कर सकते हो ना गोमू? हाँ तो हेल्प करता हूँ। देखो बच्चों को संभाल रहा हूँ मैं, ताकि तुम आराम से अपना काम कर सको और तुम्हें कोई डिस्टर्बेंस भी ना हो। बस करो, बहाने तुम्हारे पास बहुत होते हैं। अब जल्दी से ये स्टेप ऊपर करने में मेरी मदद करो, ताकि मैं जल्दी से अपने काम कर सकूं और फिर अपना फेवरेट ड्रामा देख सकूं। अच्छा ठीक है, आता हूँ बाबा। कोई मस्ती नहीं गोमू, मैं जानती हूँ तुम्हारे इरादे। अरे पीचू, क्या इरादे? मैं तो बहुत मासूम सा हूँ, बस तुम्हारी हेल्प कर रहा हूँ। अगर तुम कहती हो तो मैं वापस चला जाता हूँ, तुम खुद कर लेना। अब आ ही गए हो तो कर दो ऊपर। इतने नखरे करने की जरूरत नहीं है, और कितने मासूम हो जानती हूँ मैं तुम्हें। आए बड़े गोमू के बच्चे। गोमू क्या कर रही हो? सांस ले रही हो मुझ पर? अरे तो सांस रोक लूं क्या? हर जानदार चीज सांस लेती है, तो मैं भी तो सांस लूंगा ना। हाँ, मगर तुम मेरे करीब आने की कोशिश कर रहे हो। देखो इस तरह अच्छा नहीं लगता। कोई देख लेगा तो? क्या देख लेगा? यार मैं तुम्हारी हेल्प कर रहा हूँ पीचू। ऐसा भी क्या हो गया, हम ऐसा वैसा कोई काम नहीं कर रहे। फिक्र मत किया करो। पापा, मम्मा क्या कर रही है? पापा मम्मा को मार रही हैं क्या? ये क्या हो रहा है? मेरी मम्मा को छोड़ दे पापा। गोमू तुमने आवाज सुनी? ये तो कैंडी लग रही है। हाँ पीछू, मैंने सुनी आवाज। डैडी मम्मी क्या कर रहे हैं? डैडी मम्मा को छोड़ दे, प्लीज उन्हें कुछ मत कही, वरना मैं पुलिस को कॉल कर दूंगी। छोड़ दे मेरी मम्मा को। मैं आप दोनों को लड़ते हुए नहीं देख सकती। गोमू, सुना तुमने वो क्या कह रही है? अब क्या करें? पीछू फिक्र मत करो, मैं संभाल लेता हूँ। अरे पीछू ग्रोसरी की लिस्ट दे दो, कब से मांग रहा हूँ। कैंडी तुम यहाँ? यस डैडी। आप क्या कर रहे थे? अरे बेटा, ग्रोसरी की लिस्ट मांग रहा था। तुम्हें पता है ग्रोसरी खत्म हो गई है, तो मैं सोच रहा था कि शॉपिंग करने चलें। क्या तुम चलोगी साथ? यस डैडी, मैं चलूंगी। मैं तो डर गई थी, मुझे लगा आप दोनों लड़ रहे हैं। अरे नहीं बेटा, हम दोनों कैसे लड़ सकते हैं? हमारी फैमिली तो बहुत अच्छी है, हम कभी भी नहीं लड़ेंगे।